मृदुल तिवारी एंड शहबाज बादशाह। वेलकम टू बिग बॉस। तो ये है मृदुल, ये इंटरनेट के बहुत बड़े सुपरस्टार हैं। इनके वीडियोस पर 200, 300, 400 मिलियन तक व्यूज आते हैं और चैनल की रीच ऑलमोस्ट 6 बिलियन है। इंडिया की आबादी से 4 गुना ज्यादा रीच। जी भाई। और ये है शहबाज बादशाह, ये भी एक सोशल मीडिया पर्सनालिटी है, ये सिंगर भी है और एक्टर बनने की तमन्ना रखते हैं। ये शहनाज के भाई हैं ये। नाइस जी, मुझे बहुत प्यारी लगती है। थैंक यू। और इनके तो इंडिया के बाहर भी बहुत सारे फैंस हैं। आपके भी कोई राज निकाल रहे हैं ये। तो आप लोग खुद को लेके नर्वस ज्यादा हैं या फैंस को लेके नर्वस ज्यादा है कि आपने वोट किया कि नहीं वोट किया? भाई जी नर्वस तो बिल्कुल नहीं हूँ, कॉन्फिडेंट हूँ अपने विचारों को लेके, खुद को लेके, और अपने जो लोग मुझे बिल्कुल परिवार के बच्चे की तरह प्यार करते हैं उनको लेके बहुत कॉन्फिडेंट हूँ भाई जी। मैं तो भाई बहुत नर्वस हूँ। मुझे तो लगता है मेरे घर वालों ने वोट डाली मेरी तो अभी तक भाई मैं बना नहीं हूँ भाई, तो पहले ही 20 मिलियन फॉलो से लेकर बने हुए हैं। तो मैं अंदर जाकर अपने आप को प्रूव कर पाऊंगा। तो भाई से तो पूछ लो इनसे भाई से कि अगर ये जीत गए तो सैक्रिफाइस कर जाएंगे क्या? भाई ने वैसे भी बोला अगर विनर बनेंगे ना तो 50 लाख गरीबों में बांटेंगे। तो सबसे बड़ा भाई गरीब मैं हूँ। 25 लाख एक तो मुझे दे दे भाई। भाई जिसको मांगना होता है ना उसको कभी मिलता भी नहीं। भाई मैंने मांगा। मत मांगा करो, गरीबों के लिए यार, इतने गरीब थोड़े। भाई इतना गरीब देखो, ये देखो कॉन्फिडेंस की कमी है भाई आपके अंदर। बहुत ज्यादा है भाई, बहुत ज्यादा। अंदर आकर दिखा दूंगा आपको कितना कॉन्फिडेंस है कितनी नहीं, क्योंकि मेरे को दिखाने का मौका ही नहीं मिला। आप तो यूट्यूब पे हमेशा आया तो ऐसे मुंह उठाकर। भाई मुंह उठाकर नहीं आते, बनाए है खुद से घर पे बैठ के, गाँव में बैठ के। और आपको तो शो में मौका भी मिला था, वो भी खराब कर दिया और ये भी खराब करोगे। भाई बहुत धन्य हो आप। अगर मैं अंदर चला गया आपको भी खराब करूंगा मैं। चलो अच्छा ही रहेगी आपकी। हाय हाय हाय, आई लव यू। लव यू। एंड पे पप्पी आपको। लेकिन अफसोस कि ये देखने को नहीं मिलेगा घर में, क्योंकि आप में से कोई सिर्फ एक घर में जाने वाला है। आते हैं फैंस का फैसला के रिजल्ट पर, देखते हैं उन्होंने क्या फैसला सुनाया है इनके वोटों के जरिए। अरे यार, ये तो पहली बार ओपनिंग में करने को मिल रहा है। हाँ, अच्छा लग रहा है भाई जी। तो फैंस का क्या भाई, आपको ब्रेसलेट वाला हाथ पकड़ने को मिला। तो फैंस ने फैसला सुनाया है और विनर है क्या लग रहा है कि हाथ उठेगा? भाई जी उठना तो चाहिए, बहुत मेहनत करी। क्या थोड़ा सा कॉन्फिडेंस लेके आओ। हाँ ये ऐसा ठीक है। एंड द विनर इज शाबाश शाबाश। मृदुल, आप दोनों में से कोई एक। चलो इसको ज्यादा रबड़ किए बिना, ज्यादा खींचे बिना, द विनर इज, वाह यार, मृदुल। मुबारक हो। कांग्रेचुलेशन भाई। क्या यार, क्या यार भाई क्या करूं, मैं तो बनने जा रहा था। 7 साल से मैन्युफेस्ट किया था भगवान के आगे, बेस्ट ऑफ लक, अच्छा करना अंदर। भाई तो अभी भी गुस्से में देख रहा मुझे। तो भाई एक बात बताओ, मेरी अभी किस्मत नहीं है। नहीं बताओ भाई अभी। चलो थैंक यू शाबाश। हाँ टेक केयर। और आइए मनिका, आई शैल सी यू व्हेन यू आर आउट। मोनिका,
ओहो क्या बात है। राम राम जी, जय हो प्रभु। क्या बात है जी। Oh, you got Up this to girl, there, right? Nice. Yes. How are you? How pretty. What's your name? नीलम। नीलम, बहुत okay. प्रिय एक्ट्रेस। हाँ, वैसे ही बोला हुआ तो बहुत अच्छी है। अरे नहीं मतलब बता रही हूँ, नहीं, परिचय दे रही हूँ। अच्छा ओके। भाई लड़कियां बहुत है घर में। मेरा थोड़ी आप सारी यार आप बड़े अच्छे लग रहे हैं। अच्छा सबसे अच्छा कौन लग रहा है बताओ जरा। एक कम मत करिए फिर देखो कहती रूस जाओ। अभी तो बहुत देर है, कई दिन कोई कपड़ा में कोई और अच्छा लगेगा वो आपको कह दूंगा, पर अभी तो ये मैडम बढ़िया लगी। मतलब हम लोग अच्छे नहीं लग रहे हैं। तो अभी आने वाले हैं हमारे आखिरी सदस्य, जिनका जब मैंने नाम सुना कि वो यहाँ पर आने वाले हैं तो मुझे यकीन ही नहीं हुआ। इनफैक्ट जब तक कि मैं उन्हें यहाँ पर नहीं देख लेता अपनी आंखों से, आई विल नॉट बिलीव। प्लीज वेलकम हमारे सदस्य नंबर 16